अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान रिजवान इकबाल और आप देख रहे हैं इस वक्त यूट्यूब चैनल रिजवान के व्लॉग्स। रिजवान के व्लॉग्स में आज हम आपको दिखाएंगे चोंडा मेन बाज़ार, और जिसमें हम सैलाब ज़दगान के लिए फ़ंड्स इकट्ठा कर रहे हैं और आपको हम दिखा रहे हैं इस वक्त ये कश्मीर इलेक्ट्रिक स्टोर जो है वो आप देख रहे हैं। तो इसी तरह मेन हम इस वक्त प्रिंस स्टूडियो की तरफ बढ़ चुके हैं। यहाँ से मेन रोड से होते हुए गलियाब शहर की तरफ जाएंगे, फिर मेन बाज़ार हकीमा और चौक शहीदा से होते हुए मेन कैंप की तरफ जाएंगे। और इंशाल्लाह आज हम आपको इस वीडियो में ये भी दिखाएंगे कि हम पैकिंग जो हमने की है 650 थोड़ा सा जो जिसको हमने पैक किया, जिसमें हमने आटा, चावल, घी, अचार और बेशुमार ऐसी चीज़ें हैं जो पैक करके हुए आपको दिखाएंगे। उसके बाद ट्रक की लोडिंग दिखाएंगे, जैसे लोड किया, और इंशाल्लाह वो मकामात भी आपको दिखाएंगे जहाँ पे जाकर तकसीम किया और कैसे तकसीम किया मिस्टर रहमान, जनाब बशारत और जनाब शहजादा भट्ट साहिब। और
आप देख सकते हैं कि राशन लोड हो रहा है इस वक्त, और ये 600 घराने के लिए जो है ये राशन है। जुल्फ़िकार बाजवा साहब जनाब अपनी निगरानी में ये सारा काम करवा रहे हैं, और ये पिछले 4 रोज़ा मेहनत जो है वो आपके सामने है। और इंशाल्लाह एक काफ़िला जो है कारवां हमारा उधर पहुंच चुका है, उन्होंने रैकी कर ली है। उस जगह पे ये सारा सामान जाएगा। 3 बस्तियां जो है ढूंढ चुके हैं वो, और जहाँ पे ये तकसीम होगा।